सभी को पता है कि हमारे घर में कितने बैक्टीरिया होते हैं, लेकिन क्या आपको ये पता है कि हमारी वॉशिंग मशीन में भी बैक्टीरिया होते हैं? वॉशिंग मशीन में हम अपने सारे गंदे कपड़े वॉश करते हैं, लेकिन क्या हमने कभी ये सोचा है कि हमारी वॉशिंग मशीन को भी सफाई की जरूरत है? और क्योंकि हम अपनी मशीन को साफ नहीं करते और दोबारा से उसी में कपड़े धोते हैं, तो जो भी उसमें जर्म्स होते हैं वो वापस से हमारी बॉडी पे आ जाते हैं। तो मैंने ऑर्डर किया है Lifely.in से ये वॉशिंग मशीन क्लीनिंग टैबलेट्स, जो कि वॉशिंग मशीन को डीपली क्लीन करते हैं और वॉशिंग मशीन के पाइप को भी बैक्टीरिया फ्री करते हैं, जिससे कि जब आप नेक्स्ट टाइम अपने कपड़े वॉश करते हो तो वो होते हैं एब्सोल्युटली क्लीन और बैक्टीरिया फ्री।